जब तुम अकेले चलना शुरू करते हो तो दुनिया तुम्हें डराने की कोशिश करती है। लोग कहेंगे कि तुम गलत हो, तुम नहीं कर पाओगे, क्योंकि उनकी औकात सिर्फ भीड़ में रहने की है। पर याद रखना, शिखर पर पहुंचने वाला रास्ता हमेशा सुनसान और कठिन होता है। आज जो रास्ता रोक रहे हैं, कल वही रास्ता मांगेंगे, क्योंकि वक्त बदलते ही लोगों की पहचान बदल जाती है।